हाय गाइस, वेलकम टू वंदुस किचन। कुछ ही दिनों में नवरात्र आरंभ होने वाला है और देवी हमारे घर पधारते ही हम सबको अपना आशीर्वाद देती है। वंदुस किचन में हमारी यही कोशिश रहती है कि भूली बिसरी व्यंजनों को हम आपके सामने लाएं। तो आज ऐसी एक ट्रेडिशनल डिश लेके आई हूँ जो बहुत ही क्रंची, क्रिस्पी और टेस्टी है। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने का तरीका।
ये ट्रेडिशनल रेसिपी बन चुकी है। आप भी इसे घर में बनाइए, खाइए, खुश रहिए। सी या।